ये बंदर दादी की जान ले लेता है। दादी सब्जी बेचने बाजार जा रही होती हैं। तभी दादी देखती है कि रोड पर एक घायल बंदर का बच्चा पड़ा है। दादी बंदर के बच्चे को उठाती है और अपने साथ घर ले आती हैं। फिर उसकी चोट को पट्टी करती है। तभी बंदर के पिता अपने बच्चे को ढूंढते हुए उसी गांव में आ जाता है। वह एक गांव वाले से अपने बच्चे के बारे में पूछता है तो वह उसे झूठी खबर दे देता है कि दादी ने उसके बच्चे को कैद कर लिया है। बंदर ये बात सुनकर गुस्से में दादी के घर आता है। फिर दादी को खूब मारता है और दादी की जान ले लेता है। लेकिन जब बंदर अपने बच्चे को सही सलामत देखता है तो रोने लगता है। लेकिन फिर भी आपने दादी के लिए लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।